गुंजाइश नहीं। ओ, मैं उसका क्या करूं गोबर? उसे ट्रेनिंग करने दो। मैं मजाक नहीं कर रहा। मैं भी नहीं कर रहा। जैसे ही ड्रैगन पिंजरे से निकलेगा वो पक्का मारा जाएगा। ओ, ऐसा क्यों बोलते क्योंकि हो? यही होने वाला तुम है। नहीं समझते। देखो मैं सब समझता हूँ। तुम नहीं समझते। सुनो, तुम तो उसे जानते हो ना, दांत निकलने की उम्र से वो सबसे अलग है। वो किसी की नहीं सुनता, उसका ध्यान पता नहीं कहाँ रहता है। मैं फिशिंग के लिए ले जाता हूँ और वो शिकार करता है उन दैत्यों का।